नमस्कार दोस्तों, आपको स्वागत है मेरा चैनल मूवी गुरु में। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ एक ऐसा बेहतरीन ऐप जो गेम से रिलेटिव है। अभी इंडिया में जो सबसे पॉपुलर गेम है वो है पबजी मोबो। मुझे पता है हम आप लोगों को बहुत पसंद आता है पबजी मोबो को खेलना। मैं भी इस गेम को बहुत खेलता हूँ क्योंकि मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। हम लोग पबजी में जो गन यूज़ करते हैं जैसे हो गया AWM, M416, UMP9, टॉमी गन, विक्टर, कान 98। इसका जो साउंड इफ़ेक्ट है आज मैं दिखाऊंगा इसका रियल साउंड इफ़ेक्ट कैसा होता है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। इस ऐप को डाउनलोड करने में आपको जाना पड़ेगा प्ले स्टोर में। मैं इसका लिंक डिस्क्रिप्शन के नीचे दे रखूँगा, आप वहाँ से भी इसको डाउनलोड कर सकते हो। यहाँ पर आपको टाइप करना होगा गन्स साउंड ऐप। आप देख सकते हो यहाँ पर बहुत सारे ऐप आ गए हैं। आपको सबको नहीं डाउनलोड करना होगा, मैं जिसको आपको दिखाऊंगा उसको डाउनलोड करना होगा क्योंकि उसका जो रेटिंग है वो बहुत ही अच्छा है। मैं बहुत ढूंढने के बाद इसको लेकर आया हूँ आपके लिए। आप देख सकते हो गान सब, इसको आपको डाउनलोड कर लेना होगा। मैंने ऑलरेडी कर लिया है, आप भी ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए इसको ओपन करते हैं। आज कैसे इसको सेटिंग करते हैं मैं आपको दिखाऊंगा। यहाँ पर आप देख सकते हो बहुत सारे गन्स का जो टाइप होता है वो यहाँ पर पिस्तौल से, सब मशीन गन से, शॉर्ट गन से, मशीन गन, स्नाइपर। फिर मैं आपको दिखाऊंगा इसका साउंड इफेक्ट कैसा होता है। जैसे यहाँ पर है AWM, यहाँ पर आप देख सकते हो शूट, इसको आपको टैप करना होगा। आप देख सकते हो इसका जो साउंड इफेक्ट है आप ये ऐसे पता चल रहा है कि कैसे इसका साउंड इफेक्ट होता है। उसके बाद आ गया कान 98, इसको आपको शूट करके दिखाऊंगा। आप देख सकते हो इसका भी साउंड इफेक्ट कैसा होता है। उसके बाद आ गया है बैंड, इसका जो साउंड इफेक्ट है बहुत ही लाजवाब है, आप देख ही सकते हो, देख लीजिए। उसके बाद मैं दिखाऊंगा यहाँ पर बहुत सारे, अब मैं शॉर्ट गन के दिखाता हूँ। चलिए यहाँ पर सिंगल शॉट है, ऑटो शॉट है, जिसका जिसका आता है यहाँ पर कैसे इसको होता है। सिंगल में कैसे साउंड होता है देख सकते हो, ऑटो में कैसे साउंड होता है आप देख सकते हो यहाँ से। प्रोटेक्टा इसका जो सिर्फ सिंगल ही साउंड होता है, तो आप यहाँ से टाइप करके देख सकते हो। ऐसे करके आप हर किसी का साउंड इफेक्ट को सुन सकते हो। मेरा वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक एंड शेयर कर देना दोस्तों। कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। मैं इस चैनल में नया नया वीडियो लेते रहता हूँ, तो ज़रूर सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। चलिए अब मिलते हैं अगली वीडियो में। जय हिंद।